हेलो एवरीवन। अगर बार बार छींकें आती हैं, नज़ला जुकाम खांसी से परेशान हैं, तो एक बहुत ही अद्भुत प्रयोग आप सभी को बताना चाहता हूं। किसी भी अच्छी कंपनी का सीतोपलादी चूर्ण लीजिए, कुछ हल्दी, कुछ अजवाइन पाउडर, आधा चम्मच सीतोपलादी चूर्ण, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच अजवाइन का पाउडर, इन सभी को 1 कप गर्म पानी में मिला करके उसका सुबह शाम सेवन करें और आशा है आपको अवश्य लाभ मिलेगा। धन्यवाद।